आज की कहानी है टोनी चिड़िया और गुलाब का घर। एक समय की बात है। एक सुंदर जंगल में टोनी नाम की एक छोटी और प्यारी चिड़िया रहती थी। टोनी के पंख पीले और सुनहरे रंग के थे, जो उसे बहुत सुंदर बनाते थे। वह पूरे जंगल में अपनी मीठी आवाज और सुंदर उड़ान के लिए जानी जाती थी। टोनी बहुत खुशमिजाज थी और हमेशा कुछ नया करने के बारे में सोचती रहती थी। एक दिन टोनी उड़ते उड़ते जंगल के एक हिस्से में पहुंची, जहां उसे रंग-बिरंगे फूलों का एक बगीचा दिखा। उस बगीचे में लाल, पीले, नीले और गुलाबी रंग के फूल खिले हुए थे। लेकिन उनमें से सबसे सुंदर था एक बड़ा और चमकदार गुलाब का फूल। वह गुलाब इतना सुंदर था कि टोनी उसकी ओर खींची चली गई। टोनी ने सोचा, अगर मैं इस गुलाब के पास अपना घर बना लूं, तो कितना अच्छा होगा। उसने गुलाब के पास जाकर देखा और वहां एक छोटा सा घोंसला बनाने की तैयारी करने लगी। गुलाब का फूल भी बहुत खुश हुआ और बोला, टोनी, अगर तुम यहाँ अपना घर बनाना चाहती हो, तो मैं तुम्हारी मदद करूँगा। टोनी ने खुश होकर गुलाब का शुक्रिया अदा किया और घोंसला बनाने में जुट गई। गुलाब ने अपने मुलायम पत्तों से टोनी के घोंसले को सजाने में मदद की। थोड़ी ही देर में टोनी का प्यारा सा घोंसला तैयार हो गया। अब टोनी का नया घर गुलाब के फूल के बीच में था। टोनी का घर बहुत सुंदर और आरामदायक था। जब भी हवा चलती, गुलाब की पंखुड़ियां धीरे-धीरे हिलती और टोनी के घोंसले को ठंडक पहुंचाती। टोनी को अपने नए घर में बहुत अच्छा लगता था। वह हर सुबह उठकर गुलाब के फूल की खुशबू का आनंद लेती और मीठी चहचहाहट के साथ पूरे जंगल को जगाती। जंगल के अन्य पक्षी भी टोनी के इस सुंदर घर को देखने आते थे। वे सभी उसकी तारीफ करते और कहते, टोनी, तुम्हारा घर तो बहुत ही सुंदर है। हमें भी ऐसा घर चाहिए। टोनी हंसकर कहती, तुम भी किसी अच्छे फूल के पास अपना घर बना सकते हो। फूल हमारी मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। एक दिन टोनी ने देखा कि गुलाब के फूल में एक अजीब सी चमक आ रही है। उसने गुलाब से पूछा, गुलाब भाई, तुम्हारे अंदर ये चमक कैसी है? गुलाब मुस्कुराते हुए बोला, टोनी, मैं तुम्हें एक राज बताता हूँ। मेरे पास एक जादुई शक्ति है। अगर कभी तुम्हें कोई समस्या हो, तो तुम मुझे पुकारना, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। टोनी यह सुनकर बहुत खुश हुई और उसने गुलाब का शुक्रिया अदा किया। उसने सोचा कि अब वह अपने घर में बिना किसी चिंता के रह सकती है, क्योंकि उसके पास एक जादुई दोस्त है। कुछ दिन बाद जंगल में अचानक बहुत तेज बारिश होने लगी। बारिश इतनी तेज थी कि कई जानवरों के घरों को नुकसान पहुंचा। टोनी को भी चिंता होने लगी कि कहीं उसका घोंसला भी खराब न हो जाए। लेकिन तभी उसे गुलाब की बात याद आई। उसने जल्दी से गुलाब को पुकारा, गुलाब भाई, मुझे मदद चाहिए। मेरे घर को बारिश से बचा लो। गुलाब ने तुरंत अपनी जादुई शक्ति का इस्तेमाल किया। उसने अपने पत्तों को फैलाकर टोनी के घोंसले को ढक लिया। अब बारिश की बूंदें गुलाब के पत्तों पर गिर रही थी, लेकिन टोनी का घर पूरी तरह से सुरक्षित था। टोनी ने राहत की सांस ली और गुलाब का फिर से धन्यवाद किया। बारिश खत्म होने के बाद टोनी ने देखा कि कई जानवरों के घर बारिश में बह गए थे। उसे अपने दोस्तों की चिंता होने लगी। उसने गुलाब से कहा, गुलाब भाई, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो? मेरे दोस्तों के घरों को भी बचा सकते हो? गुलाब ने कहा, बिल्कुल टोनी, मैं तुम्हारे दोस्तों की मदद करने के लिए तैयार हूँ। गुलाब ने अपनी जादुई शक्ति से जंगल के अन्य फूलों को भी जगा दिया। वे सभी फूल अपने पत्तों और पंखुड़ियों से जानवरों के घरों को बनाने और सजाने में मदद करने लगे। थोड़ी ही देर में सभी जानवरों के पास नए और सुंदर घर थे।
टोनी और उसके दोस्तों ने मिलकर एक बड़ा जश्न मनाया। सभी ने गुलाब और अन्य फूलों का धन्यवाद किया। टोनी बहुत खुश थी कि उसके पास एक ऐसा जादुई दोस्त था जिसने न केवल उसका बल्कि पूरे जंगल के जानवरों का भला किया। अब टोनी चिड़िया और गुलाब का घर पूरे जंगल में मशहूर हो गया था। हर कोई उस घर को देखना चाहता था और टोनी से उसकी कहानी सुनना चाहता था। टोनी हर सुबह अपनी मीठी आवाज में सभी को जगाती और गुलाब के पास बैठकर खुशबू का आनंद लेती। गुलाब का जादू हमेशा टोनी के साथ रहता था और दोनों दोस्त मिलकर हर समस्या का हल निकालते थे। इस तरह टोनी चिड़िया ने गुलाब के साथ एक ऐसा घर बनाया जो न केवल सुंदर था बल्कि उसमें जादू और दोस्ती का भी एक अनोखा मेल था। थैंक यू बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही और वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।